ये देखें जी, अभी ये सामने देखें, ये तमाम पानी है। सामने आपको गाड़ियाँ आती हुई नज़र आ रही होंगी। दुआ कीजिए अल्लाह पाक सब के लिए अपनी रहमत के दरवाज़े खोले, सबकी मुश्किलात आसान करे। शाहिद को और आप इधर आ जाए, गाड़ी का वजन नीचे लगेगी, इसको को इधर आ जाओ।